नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल नॉलेज विद गुरु में। दोस्तों आज मैं आपको एक अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताना चाहता हूँ कि किस तरीके से खांसी या गले में खराश का आप बहुत ही आसानी के आयुर्वेदिक इलाज कर सकते हैं। पहले मैं बता दूं आपको कि ये डाबर की सितोपिलाजी है और मैं किसी प्रकार से डाबर को स्पॉन्सर नहीं कर रहा, ना ही मैं किसी प्रकार से डाबर के प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट कर रहा हूँ। मैं सिर्फ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे बता रहा हूँ। ये डाबर की सितोपिलाजी है। इसका रेट जो है 120 रुपये प्रिंट है, 110 रुपये के आसपास आ जाता है। और साथ ही ये हनी है, डाबर की हनी है, शहद है, आप कोई भी शहद ले सकते हैं। अगर इन दोनों को मैं एक सही रेशो में मिलाकर यूज़ करते हैं तो हमारे गले की खराश और जो हमारा कफ़ है वो आसानी से ठीक हो जाता है। ड्राई कफ़, सूखी खांसी आसानी से ठीक हो जाती है। चलिए मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस मैंने बताया और कैसे मैंने इसको यूज़ किया मैं बताता हूँ। देखिए दोस्तों, ये सितोपिलाजी है, ये आपका हनी है डाबर का, और एक गिलास ले लीजिए आप, कोई भी एक, या कटोरी ले लीजिए। इसमें आपको क्या करना है कि सितोपिलाजी को एक डोज के लिए आपको क्या करना है कि आधा चम्मच, नुकसान नहीं करेगा ये, आधा चम्मच आप ले लीजिए एक डोज के लिए, इसको इसमें मिला दीजिए। और साथ में जो ये डाबर का हनी है, या हनी कोई भी हो, आपको हनी से मतलब है, हनी ठीक होना चाहिए, ये आप इसमें मिला दीजिए। कितना मिलाएंगे, लगभग हिसाब से 1 चम्मच हनी इसमें मिला दीजिए। 1 चम्मच हनी मिला दीजिए इसको। और दोस्तों आपको इसको एटलीस्ट 30 सेकेंड या 1 मिनट तक अच्छे से मिक्स करना है। ये स्टार्टिंग में मिक्स नहीं होगा, लेकिन जो है थोड़ा सा मिक्स हो जाएगा अगर इसको आप थोड़ा मिक्स करते हैं। देखिए इस तरीके से आप इसको हनी अच्छे से गिलास में मिलाइए, इसको इस तरीके से मिक्स हो जाएगा ये देखिए ऐसा पेस्ट बन जाएगा, एक इस तरीके का पेस्ट मिक्स करेंगे आप इसको अच्छे से। ये देखिए इस तरीके का पेस्ट बन जाएगा। दोस्तों याद रखना, दिन में रात को सोते वक्त लें तो बहुत अच्छा है, और ज़्यादा ओवरडोज ना करें, नॉट मोर देन 3 टाइम इन अ डे। 3 बार से ज़्यादा मत करिए, वरना आपको ये नुकसान पहुंचा सकता है, आपका गला छिल सकता है, इससे आपको तकलीफ़ हो सकती है। ये स्वाद इसका मीठा होता है। आप इसको इस तरीके से देखिए, इस तरीके से आप इसको चाटिए। और दोस्तों चाटने के बाद जो है आपको पानी नहीं पीना, कम से कम आधा घंटा। यकीन मानिए आपको 2 ही खुराक में आराम मिलेगा आपका गले की खराश और खांसी से। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू, धन्यवाद।